नमक के साथ कौन से मसाले को मिलाकर रखने से लकड़ी के फर्नीचर में दीमक नहीं लगती? ए. सौंफ, बी. हींग, सी. हल्दी, डी. जीरा। उत्तर सी. हल्दी। ऐसा कौन सा मसाला है जिसे आप अगर जमीन में गाड़ दो तो उससे पूरा पौधा उगाता है? ए. तेजपत्ता, बी. इलायची, सी. सौंठ, डी. धनिया। उत्तर डी. धनिया। कौन सा भारतीय मसाला जापान में खांसी की दवा बनाने में प्रयोग होता है? ए. काली मिर्च, बी. हल्दी, सी. हींग, डी. अजवाइन। उत्तर ए. काली मिर्च।